हेलो दगड़ियों, राम राम। कन छा आप लोग? हम जाना था गोर में। आज छतरा सी ले गया आज छतरा लगन चाहिए। छतरा इधर पण जहाँ छन गोर नहीं नहीं गएर ही छन आज। अन्त टंगड़ पकड़ा ओ ममता हकेर तो आता फटाफट ते बनारस छतर काम ने करनी तल्लावाल छतर तेर काम ने करनी। हाँ पार दिन आड़ता है पुटू मैंने तो मुड़ पांग धो लिया। इन तो गुएर चाहिए थर पर ना हैं? सही ममता गोड़ दगड़े उजाड़ खेक नहीं गया का बेरी आसन डबे उजाड़ खेक ना सुना सोनाली पापा मब्बू ना मन की ये उजाड़ खला बोलती क्या गाना लगा क्या यार त्या सौ और दिखे यार ने घर से टल्ला हो लिखा था अब चल दिए ममता एक रोड पे लोग को रे दी अद्दा कौन ले फादी दे था अपन मैं गोड़ा घंटे भी पड़नी मैं गोड़ लापे तो नहीं हुआ ओ ममता मैं गोड़ा है सरच तो तुम्हारा का टाइम पास करना को नहीं छो मैं गोड़ तो कई जरूरत नहीं होता है वो सब गोड़ रहता चले कर ला यार दगड़ियों छुया फुट गया है। ममता खुटर धूण बैठ गया फाद्या का ये दगड़िया है कभी तो पान पीना कौन तार सुन हमना क्या पानी पान है नहीं ओ मती क्या बोला नहीं काकू पहले बोल दो क्या अच्छा नहीं तो बता सब दून बेटा पानी को दगड़े हो ये निकलम डे बरख लगी दगड़े हो परसी बेटे हैं कागजे नहीं नहीं गुएर से नहीं ये तो ठीक ढंग से बोल ले जाने आड़ बुलाइयों को कट कट न्यू तयू हाल सी लगी सन बात ना अब रही थी को खुद हाँ यहीं पर हेर बुझे खबर ले तोड़ से या गोल गोल लगाने वाले ममता पड़ती नहीं ना माँ कसम भी तो भुन तो एक खड़ होना चाहिए छतरा पकड़े का बस ये ना क्यों फंड लखो होता है नहीं भुनो नहीं चाह कि ये तक गोर चरान आनी नीच ना तो ये तक गोल लगाना खिचड़ पकाई हाव गुम मला सुने होता आज अंजुक सब एनर्जी खत्म ना छतरा पकड़े बेटा खड़े इन्हें क्यों गोर होता कर खोल सब टांगड़ का ही कंधे टांगड़ चलते हैं
मत गोल लगा दिया आज के जान पर मां गोरी जे मो गाला का तो है पाछो आता एक किलो हाड़ो ये भी घर काम चलना तुम्हारा है और के खानो पैर भार के छो रुण जो तब कनबो का ना अरु भी लो फेंक खानो भाई आई साग से कग जान आओ चल रही है सीरियस बातें कौन से मैटर पे चल रही है बात बड़ा सीरियस मैटर तनु भाई गोर नहीं देखना तन कुछ नहीं देखना तन गोर लापता वे ये ना दे दे स्ट्रीम मस्त नहीं जाको राखी साईया बल मार सके ना कोई संडा है क्या ले आ इना कानर खड़कन पर लगी वहां पर बिग बैगी का आधा अब हाना भैंस के पूंछ हुए बड़ा कर दे रहा था ये तो उतर गया तुर के का दक्के खून जोर गया कि रुक मैं घर चल गया है आना तो ये ढंग से गोर ले चना ना ले जाना चनी क्या क्या लगे यहाँ पर ना ना 100 और नहीं चलाना और दिन कान के लान जा गोर क्या करनी Owen tapi kasar gitu. ना तो मैं गोड़ पे क्या लगी हूँ आला चल उठा मीन तो आ आ आ हेलो हेलो ग्रहम गच्छामि श्याम ममता सोल बढ़ाने और यार दगड़े हो गरम पेनी चाय चाय पी लो पी लो पी लो पी लो चाय और चाय पिला दे रो गरम गरम मैंने बड़ा तुम बनाने चाय मान दो बारे के दे चाय खाने में भी बना और क्या कर अब गुंडोग स्वाद चा ख्याला ये थोड़ा उड़े नहीं होना कंधे क्यों नहीं कंकाल वे गया यू हड्डी हड्डी पेगी ने पर माज मज्जा पाक कटे होना चा वे तेरी मसाल चुसे था जवाब बिना रोड़ा मनो फटांग मत दे ठीक है तैयार चक्कू पे खड़ कर देता है मैं जान अच्छा इन भी कर दे प्रसादा जी
किनार ज्यादा तो नहीं मेरा ही ना से सरके थे बेहोदा ठिकान दी है अभी तो इन्हें चुल मत हो रही दगड़ियों तो दिखे जाला तो गुंडू दिखे बक्सर कान ने दी कहते हैं मर तो लगी लो दगड़ियों तब एक कहे पे आला मन आजा वीडियो केम समाप्त कला निंदाने भयंकर था बाय